काफ़ी अच्छा सा आपके लिए दिन रहा होगा, खासकर मेरे लिए भी और किसी और के लिए भी, क्योंकि कुछ और ऐसे आँखों का ठिकाना ना रहा है। तो गाइस, अगर आपका ब्लॉग अच्छा लगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन जरूर क्लिक कीजिए। नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। तो गाइस, अभी यहाँ पे अनबॉक्सिंग चल रही है सेकंड गिफ्ट की। सेकंड गिफ्ट की भी अनबॉक्सिंग चल रही है यहाँ पे। लेस 30 रुपीज़ का लेस। आलू भुजी, मैं आपको एक फ़ोटो दिखाना चाहूँगा। डेट 11 स्टाइल, हाइड एंड सीक चॉकलेट फ्लेवर। दिस इज समथिंग लाइक केसर पीठा। ओ माय गॉड, एंड समथिंग लाइक चॉकलेट स्नीकर्स। तो गाइस, स्नीकर्स काफ़ी ये है, तो काफ़ी सारी रेसिपीज एंड काफ़ी सारी चॉकलेट, काफ़ी सारी बिस्किट्स आप देख सकते हैं। माय गॉड, माय गॉड, माय गॉड, काफ़ी एक्साइटमेंट हो खजूर। सो गाइस, हेलो गाइस, बेसिकली आज मुझे दिवाली गिफ्ट मिला है। सो आई होप आपको बड़ा एंजॉय होगा, क्योंकि मैं अभी गिफ्ट्स को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। सो फर्स्ट गिफ्ट आपके सामने, यहाँ पे गिफ्ट की अनबॉक्सिंग चल रही है। देखते हैं इसके अंदर क्या मिला है। ओ माय गॉड, ये क्या है? प्रेस्टीज। ओ माय गॉड, सैंडविच टोस्टर। ओ माय गॉड, सैंडविच टोस्टर मुझे मिला है। सैंडविच टोस्टर। अब मेरे से ज़्यादा कोई और ही एक्साइटमेंट हो रहा है। दिखा सकता हूँ आपकी फ़ोटो, क्योंकि इन्हें सैंडविच बहुत पसंद है। ओह माय गॉड, मनपसंद चॉइस मिल गई, मुझे चाहिए। मन की इच्छा पूरी हो गई। सैंडविच टोस्टर, ओह माय गॉड, हाउ मेनी रुपीस? आई थिंक, ओह माय गॉड, सैंडविच टोस्टर। सो फर्स्ट कॉल आपका गिफ्ट कंप्लीट है। सेकंड गिफ्ट यहाँ पे, क्योंकि मैं आपको रिवील भी करूँगा कि गिफ्ट मुझे किसने दिया है। सेकंड गिफ्ट आराम, सेकंड गिफ्ट आप देख सकते हो। सेकंड गिफ्ट